चलें? भाई लड़की थोड़ा घबरा भी रही है, मतलब बाइक के पीछे बैठने से। सॉरी मैंने आपका नाम नहीं पूछा, नाम क्या आपका? तानिया, ओके। LIC है ना आपकी? नहीं हो रखी? डर तो नहीं लग रहा आपको? अभी नॉर्मल है ना, ऐसी चलेगी बस। ओ भाई थक गए भाई, थक गए भाई, इतना हल्ला नहीं। कैसा रहा?